ओडिया बजार सहरांचल प्राथमिक स्वास्थ्य केन्द्र पाचेरी भुशुड़ी प्रबल वर्षा जगु पाचेरी भुशुड़ा चित्र सामना को आसी पाचेरी भुशुड़ी 3टी कार चूरमार हो जाइछि। गत 3 वर्ष तले लक्ष लक्ष टंका खर्चरे एही स्वास्थ्य केन्द्र पाचेरी निर्माण होइतिला। तेबे निम्न मानर काम पई पाचेरी भुशुड़ीथिबा अभियोग करिसेंती स्थानीय बासिंदा। अन्यपटे केउ परिस्थिति रे पाचेरी भांगिला किए निर्माण कार्य करथिले यार तदंत कराजिबो बोली सीएमसी कमिशनर सूचना दैछंती। अच्छी बिल्डिंग ताकू गोटे कमिटी आम करवा से कमिटी लागी सब अनुधान करे से पीडब्ल्यूडी तार स्ट्रक्चरल सेफ्टी सर्टिफिकेट दवा आम ताको रिक्वेस्ट करू आमर भी इंजीनियर जिवे मिसिकरी जो जो जगह अच्छी यदि आम पाखक स्पेसिफिक को जगह अच्छी इनफर्मेशन आसला आहुरी भल तेणु सेटा को देखा यदि स्ट्रक्चरली अनसेफ अच्छी ताहले आमे कनसर्न जी जार घर से इंस्ट्रक्शन देव तुरंत भांगिया जदि से भांगे ताहले आमे भांगे कंस्ट्रक्शन जहाँ होती से भांगे से गोटे अलग पार्ट कि जो आप डिलापिडेटेड कथा कहले डिलापिडेटेड बिल्डिंग भी थाई पारे पाचेरी भी थाई पारे किसी भी थाई पारे तेणु से यह बंदोबस्त नुआ स्ट्रक्चर भांगला से इनक्वारी हम कहीं शीघ्र भांगे कारण से चेक दी क्वालिटी ऑफ कौन होता। कटकरू आरित कुमार महापात्रଙ୍କ रिपोर्ट खबर ओडिशा।